अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मी साकिब। वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल। दोस्तों, टाइम हुआ है इस वक्त 4:40 सुबह के और हम जा रहे हैं सब्ज़ मंडी, बहावलपुर की सब्ज़ मंडी, जहाँ पे हम तोतों के लिए मुख्तलिफ चीज़ें खरीदेंगे, जिसमें कद्दू वगैरह होंगे और टमाटर वगैरह होंगे, और घर के लिए कुछ चीज़ें खरीदेंगे। तो दोस्तों चलो चलते हैं। निकल आए हैं, रोड के ऊपर हैं, तो अभी रास्ते में
ये है मंडी जहाँ पे हम आए हुए हैं। हर चीज़ तकरीबन सस्ती है यहाँ पे। हमने तोतों के लिए कुछ चीज़ें ली हैं। तोतों के लिए हमने ये कद्दू लिए हैं 20 किलो, और ये टमाटर ले लिए हैं, और ये तरबूज इतने सारे पड़े हुए हैं। सुबह सुबह यहाँ पे बहुत ज़्यादा रश होता है। यहाँ पे हर चीज़ों की बोलियाँ लग रही हैं। बहुत ज़्यादा रश है इस वक्त। अब बड़े भाई जो है वो लेने गए हैं कुछ घर के लिए सब्ज़ी वगैरह, और हम यहाँ पे आए हुए हैं मंडी। ये मेरे पीछे देखो, ये तरबूजों की जो है बोलियाँ लगा रहे हैं। ये सामने अगर आपको जूम करवा के दिखाऊं तो ये देखें, ये प्याज और टमाटरों की लाइनें लगी हुई हैं यहाँ पे। इस साइड पे ये तरबूज और ये खरबूजे वगैरह पड़े हुए हैं। हाँ जी, तो दोस्तों ये सामान हो गया है ज़्यादा। ये भी तोतों के लिए ले लिए हैं अमरूद। तो अब ये बाइक पर तो जाना नहीं है, इसलिए अब ऑटो लेके जाएंगे। नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखना। अल्लाह हाफिज़। भाई आ गए हैं और सामान जो है वो भाई ऑटो पे लेके आ रहे हैं।